तूने कहा था तू कात्या के यहाँ कुत्ता बनकर नहीं रहना चाहता। मैंने कब कहा था? कुत्ते का पिल्ला कुत्ता होता है, शेर नहीं। तेरा बाप कुत्ता है, तू कुत्ते का पिल्ला है। कुत्ता है तू, कुत्ता। सुधर जा नटराज पेंसिल। फांसी की सजा हो जाए ना है तो फिर मारी तो न वही हाल होते देख लो। और फिर चल रही है जिदा सांसों में